बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम साथियों। दोस्तों, आज हम आपसे एक बहुत ही दिलचस्प मौजू पर बात करेंगे जो अक्सर लोग इस मौजू से मुताल्लिक मुझसे पूछते रहते हैं। और मेरे दोस्तों में से एक दोस्त श्वेता रनवाल ने मुझसे रिक्वेस्ट भी की है कि इस मौजू पर कोई वीडियो बनाई जाए। जिस मौजू पर आज हम आपसे बात करने वाले हैं वो है रात के आखिरी वक्त में छींकें आना। इस मौजू पर तफसीली बात होगी और होम्योपैथी में इस मर्ज के लिए कारआमद अद्वियात भी बताएंगे। तो मैं डॉक्टर अरबाब आप सबका मेरे चैनल अरबाब हेल्थ क्लिनिक में खुश आमदीद और उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे से होंगे। तो आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले नाजरीन से गुजारिश है तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, लाइक और शेयर ज़रूर करें। और जो साथी अभी अभी हमसे जुड़े हुए हैं उनसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त बेल का आइकन ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि हम इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियोस बनाते रहते हैं। साथियों, छींक उस वक्त आती है जब नाक में कोई बैरूनी शय जैसा कि मिट्टी का जर्रा, पोलन वगैरह घुस जाए। जब ऐसी शयें नाक में मौजूद म्यूकस मेम्ब्रेन से टकराती हैं तो दिमाग को सिग्नल जाता है कि नाक में कोई बैरूनी शय दाखिल हो गई है। दिमाग फेफड़ों को जोर से हवा नाक के रास्ते खारिज करने का हुक्म देता है, जिससे बैरूनी शय निकल जाती है। गोया कि छींक हमारी निज़ाम तनफ़ुस का एक हिफाजती मेकानिज़म है। छींक नाक के अंदर मौजूद बैक्टीरिया और वायरस बाहर निकाल देती है और इंसानी जिस्म जरासीम से पाक हो जाता है। अब मौजू है कि रात के आखिरी औकात में छींकें आना। देखना यह है इसकी क्या वजूहात है। दोस्तों, रात के वक्त छींकें आने की कई वजूहात हो सकती हैं, जिनमें मौसमी एलर्जी, नाक की सोजिश या किसी किस्म की जलन शामिल हैं। रात के वक्त उमूमन दर्जे हरारत में तब्दीली और लेटने की वजह से नाक के अंदरूनी हिस्से में बलगम जमा हो सकता है, जिससे छींकें आ सकती हैं। लेकिन वजूहात में एलर्जी सरफहरिस्त है। अगर किसी को रात के वक्त छींकें आती हैं, वो भी आधी रात यानी 2:30-3 बजे के इर्द गिर्द या सोने के दौरान, तो ये समझ जाना चाहिए कि ये मौसमी एलर्जी की वजह से हो सकता है। इसके अलावा नाक की सोजिश यानी राइनाइटिस नाक के अंदर सोजिश का बायस बनती है और छींकों का सबब बन सकती है। साथियों, राइनाइटिस से मुताल्लिक मैंने 2 वीडियो पहले बनाकर अपलोड कर चुका हूं। आपसे गुजारिश है कि उस दोनों वीडियो को ज़रूर देख लें और उनसे फ़ायदा उठाएं। साथियों, वजूहात में जलन भी शामिल है। धुआं, खुशबू या किसी किस्म की जलन नाक के रास्तों को परेशान कर सकती है और छींकों का बायस बन सकती है। इसके अलावा ठंडी हवा भी एक वजह हो सकती है। ठंडी हवा, खा कुदरती ठंडी हवा हो या किसी एसी का, ये ठंडी हवा नाक की अंदरूनी हिस्से को खुश्क कर सकती है और छींकों को मुतहर्रिक कर सकती है। इसके अलावा मसालेदार खाना एक वजह है। कुछ लोग को मसालेदार खाने खाने के बाद रात को सोते वक्त छींकें आती हैं। इसके अलावा गलत लेटना भी एक वजह हो सकती है। गलत लेटने की पोजीशन में नाक के अंदर बलगम जमा हो सकता है, जिससे रात के आखिरी घंटों में छींकें आ सकती हैं। यानी बंदा सोया हुआ है, रात के किसी भी वक्त छींकें आना शुरू हो जाती है। एक वजह है तनाव। तनाव हार्मोन और केमिकल्स के अखराज के बायस बन सकता है, जो एलर्जी जैसी अलामत पैदा कर सकते हैं, बशमूल छींकें। इसके अलावा जुकाम या फ्लू वायरस की वजह से छींकें भी आ जाती। साथियों, अगर किसी शख्स को रात सोने से पहले या सोने के कुछ देर बाद या सोने के दौरान बार बार छींकें आती हैं, तो किसी तिब्बी पेशेवर से मशवरा करना बेहतर है, ताकि इसकी वजूहात मालूम हो सके और मुनासिब इलाज हासिल किया जा सके। ऐसी सूरत में किसी अच्छे और मुस्तनद होम्योपैथ से रब्ता करें, क्योंकि जहाँ होम्योपैथी है वहाँ
होप है। साथियों, अगर किसी को ये मर्ज है और कोई शख्स इस मर्ज में मुब्तला है तो इसके लिए मैंने 3 डाइल्यूशंस और एक कम्बिनेशन तैयार किया है। उसके इस्तेमाल से काफ़ी हद तक फ़ायदा होगा, बल्कि ये कि मर्ज ख़त्म हो जाएगा। नंबर 1 है नेट्रम अर्सेनिकम 200 CH पोटेंसी। इसके 2 कतरे सुबह और 2 कतरे शाम को, सुबह 6 बजे और शाम को 6 बजे ज़बान पे टपकाना है। नंबर 2 है पल्सटीला 200 CH पोटेंसी। ये सुबह 7 बजे और रात को 7 बजे 2 कतरे ज़बान पे चिपकाना है। इसके अलावा कैलकेरिया फ्लोर 6 CH पोटेंसी है। ये रात को सोते वक्त नाक के दोनों नेत्रों में 2-2 कतरे डालना है। अब आते हैं कम्बिनेशन की तरफ। कम्बिनेशन मैंने रखा है, नाम उसका NPSC, नॉक्टर्नल फोटिक स्नीज कम्बिनेशन। इसमें 4 मेडिसन डाइल्यूशन में 30 CH पोटेंसी में शामिल हैं। नंबर 1 है नेट्रम मोर, नंबर 2 है एकोनाइट, नंबर 3 है एलियम सीपा, नंबर 4 है कालीबैक्रम। ये 4 के 4 30 CH पोटेंसी के हैं। किसी अच्छे कंपनी की आप ख़रीद लें, साथ में खाली फाइल ले लें, इन चारों को खोल के उसमें डाल दें, नोज़ल लगा के अच्छी तरह मिक्सअप कर लें और अपने बीमार को दिन में 3 मरतबा 3 से 5 कतरे ज़बान पर चिपका दें। अगर ज़बान पर चिपकाने से तकलीफ होती है, कोई दिक्कत है, तो उसे कम अज़ कम 1 चम्मच पानी में डाल कर पिला दें। 3 से साढ़े 3 महीने तक इसके इस्तेमाल से ये मर्ज हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। अपना ख्याल कीजिएगा। अल्लाह।